हेलो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं कॉस्मिक बाइट की तरफ से आने वाली CBGK18 RGB कीबोर्ड के बारे में, जो मैकेनिकल कीबोर्ड है। तो आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और इसका रिव्यू दिखाएंगे। तो हम शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो हम इसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। तो जैसे हम इसको ओपन करते हैं तो सबसे फर्स्ट में हमारा RGB कीबोर्ड है, जो एक कवर में आता है, और इसके बाद एक मैनुअल कार्ड दिया गया है। तो इसको हम करते हैं साइड में। तो ये हमारा कीबोर्ड, तो हम इसे स्टार्ट करके दिखाते हैं। तो जैसा कि आप देख चुके हैं, इसमें लाइट ऑन हो गई है। तो लाइट होने के बाद बहुत ही क्लियर दिख रहा है ये। तो इसकी अगर हम बात करते हैं, जैसे आप देख सकते हैं, अगर आपको दिख रहा होगा तो यहाँ पर लाइट दिख रही है पूरी। इसके पीछे इसको स्टैंड भी दिया गया है ताकि आप आराम से रख सकें, कोई दिक्कत ना हो। और इसको अगर हम बात करते हैं बैक साइड की, तो ये प्लास्टिक में दिया गया है, जैसे आप देख सकते हैं। और फ्रंट इसका पैनल है जो मेटल में दिया गया है। और इसके जो बटन है वो रेड स्विचेस में है। मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो मैंने ये अमेज़ॉन साइट से मंगवाया है। दो वेरिएंट मिलते हैं, जो रेड स्विच में और ब्लू स्विच में मिलते हैं। तो मुझे गेमिंग के लिए यूज़ करना है, तो मैंने इसको रेड स्विच के लिए मंगवाया है, जो गेमिंग के लिए परफेक्ट होता है। और बाकी हम इसकी जो फंक्शन की बात करते हैं, तो जैसे लाइट है, तो लाइट को जैसे भी चेंज करना है तो FN और इनसाइड से हम लाइट को चेंज कर सकते हैं। ये LED मोड 11 कलर में मतलब कन्वर्ट होते हैं। तो मैं आपको इसका कलर दिखाता हूँ। FN और INS को हम दबाते हैं तो कलर इसमें चेंज होता रहता है। ये देखिए फंक्शन जो आपको दिख रहे होंगे। तो अभी तो मैं लाइट में दिखा रहा हूँ, उसके बाद थोड़ा सा लाइट बंद करके आपको दिखाऊंगा। 11 मोड है इसके जो चेंज होने के लिए। अब इसकी बात करते हैं वायर की। तो ये ब्राइडेड केबल है, और इसके जो आउटपुट पे है USB कनेक्टर दिया गया है। तो हम अपने CPU लैपटॉप में कंफर्टेबल तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और अगर हम इसकी बात करते हैं तो आप इसकी आवाज़ सुनने में आपको पता चल रहा होगा कि कितना स्मूथ चल रहा है। ये देखिए, ये मतलब RGB की लुक ही अलग तरीके से आ रही है। तो बाकी मैं आपको इसके अंधेरे में लाइटिंग के बारे में इससे 11 फंक्शन है वो दिखाता हूँ, लाइटिंग कैसे काम करती है। तो पहली लाइट ये है, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, सिक्स, सेवन, 8, 9, 10 and 11। उसके बाद अगर लाइट को हमें कम करना है, FN डाउन की तरफ से हम करेंगे तो लाइट कम हो जाएगी, और FN प्लस की तरफ से हम करते हैं तो लाइट बढ़ जाएगी। जो आपको देख के कैसा लगा?